नमस्कार, मैं चेतन धाकड़ राजस्थान के भरतपुर ज़िले से बोल रहा हूँ। मेरा जुकाम खांसी की बीमारी से पीड़ित था। मैंने गांव के डॉक्टरों पर इलाज करवाया, लेकिन वहाँ के डॉक्टरों से आराम नहीं मिला। उसके बाद मुझे जीव ई मित्र क्लिनिक के बारे में पता चला। मैंने वहाँ की जियो सुविधा के द्वारा डॉक्टर मुजीद सर से बात की। मेरी बात का उन्होंने सुना और रिपोर्ट देखी और कई सवाल किए, जिससे वह मुझे अच्छे से अच्छा ट्रीटमेंट दे सकें। मुझे ऐसा नहीं लगा कि मैं डॉक्टर मुझसे दूर बैठा है। डॉक्टर ने मुझसे कई सवाल किए और डॉक्टर ने प्रिस्क्रिप्शन लिखा। वह तुरंत ही प्रिंटर से निकाल कर मुझे दे दिया गया। मैंने दवाइयाँ खरीदी। जियो ई मित्र एक बढ़िया सेवा है, जिससे पैसे व समय की बचत होती है। लेकिन अब मैं पूर्ण स्वस्थ हूँ। 5 दिन बाद मुझे फिर से बुलाया गया। मेरा स्वास्थ्य कैसा है यह जांच करने के लिए मुझे 5 दिन बाद फिर से बुलाया गया, लेकिन कोई फीस नहीं ली गई। मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ और अत्यंत आभार प्रकट करता हूँ जियो ई मित्र का कि वह उसकी सुविधा हमारे गांव में उपस्थित है। इसलिए मैं जियो ई मित्र का बहुत आभार प्रकट करता हूँ।